أما بعد فقال الله تعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم فان تنازعتم في شيء فردوه الى الله والرسول ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر ذلك خير واحسن تاويلا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك وسلم عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سب سے پہلے میں محترم ڈاکٹر حبیب الرحمن صاحب کا ممنون ہوں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس بابرکت مجلس میں مجھے شرکت کا موقع دیا میری عزت افزائی ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس کا بہترین اجر دنیا اور آخرت میں عطا فرمائے اسلامی بینکاری اور حلال فوڈ بنیاد ہے میں جس طرح انہوں نے فرمایا کہ اسلامی تحریک کو کس طرح کے رجال کار مطلوب ہیں اس موضوع کو اس کے اصل سیاق و سباق میں رکھنے کی کوشش کروں گا امت مسلمہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دنیا کی امامت کے لیے پیدا فرمایا ہے اور امت کے غفلت کے نتیجے میں امامت کا منصب امت سے چھن چکا ہے اسلامی تحریک امت کو اس جانب متوجہ کرنے کی کوشش میں مصروف ہے انسانیت کی امامت عالم کی امامت اور دنیا کی امامت آج یہ امت مسلمہ کے ہاتھ میں نہیں ہے اور اللہ کی ایک سنت کار فرما ہے اس کے تحت یہ کام ہوتا ہے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے بنا اور بگاڑ میں اس پہ تفصیلی بحث کی ہے اگر امت مسلمہ یہ اسباب کا عالم ہے یقیناً یہ اسباب اللہ کے احکامات کے تابع ہیں لیکن اللہ کے احکامات ایسے ہی ہیں کہ دنیا کا یہ نظام اللہ نے اسباب کا تابع بنا دیا ہے اسباب پورے ہوں گے تو نتیجہ برآمد ہوگا اور اسباب فراہم نہیں کیے جائیں گے تو یہ نتیجہ نہیں نکل سکتا ہدف اور نتیجہ یہ کہ امت مسلمہ کا وہ مقام وہ عظمت گمگشتہ اس کے بازیافت کی کوشش جاری ہے اور اس میں پاکستان کی جماعت اسلامی اور دنیا بھر کی اسلامی تحریکیں اخوان المسلمون اور دیگر ممالک مختلف ناموں سے جو کام ہو رہا ہے وہ کام حقیقت میں اس مقصد کے لیے ہے قرآن مجید میں ہمارے سامنے بنی اسرائیل کی بڑی تفصیل بیان ہوئی ہے اور وہ اسی لیے کہ اس امت سے پہلے وہ دنیا کی امام امت تھی اور اس کے بعد یہ امت دنیا کی امام امت بنائی گئی اور وہ امامت کا اس وقت تفصیل میں میں نہیں جا سکتا اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کا جو تذکرہ فرمایا ہے کہ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا
इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इंसानियत का इमाम बनाया गया, उन्होंने अर्ज़ किया वमिन ज़ुर्रियती क़ाला ला यनालु अहदु ज़ालिमीन, और फिर इस इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद की वो शाख जो इसहाक अलैहिस्सलाम और उनके बेटे याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद, इसमें इमामत रही। और जब वो शर जो अल्लाह ने जिक्र फरमाया था ला यनालु अहदु ज़ालिमीन, वो पूरा नहीं हुआ तो उससे इमामत छीन गई और उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ने फरमाया, तहवील क़िबला पे एतराज़ हुआ, उसका जवाब दिया गया और फरमाया वकज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकुनु शुहदा अलन्नास वयकुना अर्रसूल अलैकुम शहीद। ये शहादत अलन्नास हकीकत में इमामतुन्नास है। मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने अपना फ़लसफ़ा जो तहरीक आज़ादी हिंद और मुसलमान में दर्ज है, जमहूरियत के बारे में जो कहा जाता है गवर्नमेंट ऑफ दी पीपल फॉर दी पीपल बाय दी पीपल, हुक्मुन्नास अलन्नास लिन्नास, मौलाना ने फरमाया था कि मुझे ये बिल्कुल, मैं इसको मुस्तरद करता हूँ। और इसके जवाब में उन्होंने फ़लसफ़ा पेश किया हुक्मुल्लाह अलन्नास बिलहक, रूल ऑफ अल्लाह ऑन दी पीपल विद जस्टिस। असल में ये वो सियाक व सबाक है जिसमें इस्लामी बैंकारी और हलाल फूड पे इस वक्त आप बहस कर रहे हैं, आपके सामने लेक्चर पेश किए जा रहे हैं। और अल्लाह ने ये बात इरशाद फरमाई कि अल्लाह का हुक्म है इन्ना अल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा, ये अमानत अल्लाह ने सूरतुल अहज़ाब में इरशाद फरमाया है इन्ना अरदनल अमानत अला समावात वल अर्द वल जिबाल फबैना वशफ़क़ना मिन्हा वहमलहा इंसान, और उसको खिलाफत भी कहा गया है वैस क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, ये खिलाफत और ये अमानत, और फिर ये अल्लाह ने फरमाया। और फिर इसमें भी बनी इसराइल के अंदर और ये अमानत में ज़िम्मेदारी के मनासिब शामिल हैं। और मैं यहाँ पर अर्ज़ करूँ कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल इल्म की पहली रिवायत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कि वो फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस थी, बाहर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ लोगों के साथ मसरूफ़ गुफ्तगू थे, बाहर से आए हुए शख्स ने पूछा मता सात हो या रसूल अल्लाह, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवज्जो नहीं फरमाई। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मौजूद लोगों में से बाज़ ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद नहीं फरमाया कि वो किसी के साथ बात कर रहे हैं और तुम सवाल पूछ रहे हो। लेकिन फिर फरमाते हैं कि बाद दूसरों ने कहा बल लम यस्मा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिरे से बात सुनी ही नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात मुकम्मल की तो तवज्जो फरमाई और पूछा कि वो सवाल पूछने वाला, और वो आगे बढ़ा अनाहा होना या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रूम में ये मौजूद। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा ज़ुय्यतिल अमानतु फंतज़िर अस-सा, और वो पूछते हैं व कैफ़ा इज़ातुहा या रसूल अल्लाह, और फरमाया इज़ा वुस्सिदल अम्रु इला ग़ैरि अहलिही फंतज़िर अस-सा। अमानत की तारीफ, अमानत की वजाहत फरमाई कि ये ज़मामेकार इमामत शहादत अलन्नास ये वो अमानत है कि वो ज़ाय हो जाए तो फिर दुनिया में क़यामत का नक्शा बन जाता है, और क़यामत के क़ुरब की अलामत में से भी ये है। इस वक्त हमारा काम यह है कि ज़मीन का ये सारा निज़ाम इस वक्त उम्मत और हमारे गफलत के नतीजे में नसारा और यहूद के हाथ में चला गया है, उनसे ये निज़ाम वापस छीनना है। और अल्लाह की ज़मीन पर और अल्लाह के बंदों पर अल्लाह का हुक्म दोबारा नाफिस, अपने आप पे भी और अल्लाह के बंदों पे भी। इकबाल ने यही बात कही थी शेर की ज़ुबान में, सबक पर पढ़ सदाकत का
शुजात का, अदालत का, शुजात का लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। दुनिया की इमामत के लिए सदाकत, अदालत, शुजात। और फिर मुझे एक दोस्त ने तवज्जो दिलाई, ये शेर मैंने फेसबुक पे लिखा था, और ये सदाकत, शुजात और अदालत की तरतीब, अदालत और शुजात की तरतीब दुरुस्त नहीं थी। उन्होंने मुझे समझाया कि इसमें खिलाफत राशिदा की तरफ इशारा है, सदाकत सदीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ इशारा है, अदालत फारूक आज़म रहमतुल्लाह अलैह के अदल की तरफ इशारा है, और शुजात शेर खुदा अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ इशारा है। इसलिए मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमारा ये काम ये एक शोबा है और अहम तरीन शोबा है, और अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि अल्लाह ने मोमिनीन को उस बात का हुक्म दिया है जो हुक्म उन्होंने मुरसलीन को दिया है, और कुरान मजीद में मोमिनीन को भी हुक्म है कि हलाल का और हराम से परहेज़ करो, और मुरसलीन को भी यही हुक्म है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक शख्स आता है जिसके बाल बिखरे हुए हैं और गर्द आलूद है और कपड़े गर्द व गुबार से अटे हुए हैं, और वो पुकारता है या रब्बी या रब्बी या रब्बी, और कैफ उसकी पुकार कैसे सुनी जाए कि उसका खाना हराम है, उसका पीना हराम है, उसका लिबास हराम का है, और उसके उसके आजाज उसके उसके वो मैंने गोश्त पोस और उसकी सारी सारा जिस्म जो हराम से बना हुआ है। तो इसलिए हलाल की तरफ तवज्जो, और हलाल, और फिर ऐसे ऐसे दौर में कि अब तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में तवज्जो हो रही है, लेकिन हम ऐसे दौर में जी रहे हैं कि जहाँ पे शराब उम्मुल खबाइस, शराब की कसरत है और मामूली सी वो, और इसी तरह खिंजीर का गोश्त, और काफिर तो काफिर है, मुसलमान ममालिक में भी दस्तियाब है, और फिर खाने पीने की चीज़ों में हलाल हराम की तफरीक नहीं है। मुझे शान तो मुझे याद नहीं ठीक से, कोरिया जाने का इत्तेफाक हुआ एक कॉन्फ्रेंस में एमएमए के नुमाइंदे की हैसियत से, और वहाँ खाने के लिए हम गए तो एक मेज़ पे हलाल लिखा हुआ था, हम भी गए, कोई एक यूरोपियन जोड़ा था वो भी आया और बैठ गया, और फिर वो पूछने के व्हाट इज़ हलाल, समझते नहीं थे, लेकिन दूसरे लोगों को देखा तो उन्होंने भी सोचा और वहाँ पे चले गए। नहीं, इस वक्त तो ये वो तो वहाँ पे पाकिस्तान का एक साथी था जो ऑस्ट्रेलिया में कारोबार करता था, और उन्होंने कहा कि मैं हलाल फूड का कारोबार ऑस्ट्रेलिया में कर रहा हूँ, न्यूजीलैंड में कर रहा हूँ। इस वक्त ये इंतहाई अहम तरीन शोबा है जिस पे यहाँ मरकज़ तालीम व तहकीक में बात हो रही है, और इस पे लेक्चर भी दिए जा रहे हैं, और इसके सियाक व सबाक के बारे में मैंने अर्ज़ किया कि पूरे इंसानी ज़िंदगी का निज़ाम ये अल्लाह ताला के अहकामात के ताबे हो, अल्लाह की इताअत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और उलिल अमर की, लेकिन वो ताबे हैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की। अल्लाह की इताअत तो बग़ैर किसी कैद और शर्त के, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत इसलिए कि अल्लाह की इताअत का आमली रास्ता अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत है, और फिर उलिल अमर की इताअत, इन दो इताअतों के ताबे, और तनाज़ा हो तो उसका फ़ैसला अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिया जाए। और कुरान और हदीस मौजूद है, जब तक मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ैद हयात थे तब तक तो उनसे सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पूछा करते थे, उनके बाद फिर उनके उनके अहादीस, उनके फरामीन, उनके अक़वाल, उनके अफ़ाल, उनकी तकारीर वो हमारे सामने है, और उसी से इस्तिंबात की बुनियाद पे हम अपने तनाज़ात का फ़ैसला लें,
और हमारा निज़ाम इस तरीके से चले और ज़िंदगी का निज़ाम अल्लाह की ज़मीन का निज़ाम और इंसानी ज़िंदगी का निज़ाम ये कुरान और सुन्नत की बुनियाद पे बन जाए, ये दुनिया में भी कामयाबी का ज़रिया है और दुनिया की ये ज़िंदगी तो ख़त्म हो जाएगी। असल ज़िंदगी आखिरत की ज़िंदगी है, आखिरत की कामयाबी का भी इसके सिवा और कोई रास्ता नहीं है। और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी इंसानियत की तरफ अल्लाह के रसूल हैं, उनकी ज़ुबान मुबारक पे ये ऐलान करवाया गया, कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीअ, पूरी इंसानियत की तरफ अल्लाह ने सबसे आखिरी रसूल भेज दिया और अब पूरी इंसानियत की कामयाबी इसी में है। और इसके लिए इस बात की ज़रूरत है कि उम्मत मुस्लिमा इंसानियत की इमाम बन जाए और इंसानियत की क़ियादत कुरान और सुन्नत की बुनियाद पे हो, उसमें खाने पीने में भी हलाल हो, मईशत का निज़ाम भी हलाल पे हो और फिर पूरा निज़ाम माशरत मईशत इक्तिसाद सियासत कानून अदालत और सुलह जंग और इबादात मामलात ये सब कुछ अल्लाह की किताब और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत की बुनियाद पे अंजाम पाएँ, इसमें इंसानियत की कामयाबी है। अल्लाह ने हमारे ऊपर ये इनाम फरमाया है कि हमें ये इदराक हुआ है और अब हमारा ये फरीज़ा है, ये इंसानियत पूरी इंसानियत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, उम्मत का एक हिस्सा उम्मत दावत है, पूरी इंसानियत ये उम्मत दावत है, जिन्होंने कबूल किया है ये उम्मत इस्तिजाबत है और ये एहसान और इनाम अल्लाह का हमारे ऊपर है। लक़द मन्ना अल्लाहु अलल मुमिनीन इस्बासा फीहिम रसूलन मिन अन्फुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। ये एहसान अल्लाह ने हम पर फरमाया है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम की हकानियत का हमने इकरार किया है, लेकिन हमारे ऊपर फिर ये ज़िम्मेदारी आयद होती है कि उम्मत दावत तक हम इस दावत को पहुँचाएँ। क़यामत के रोज़ हमसे पूछा जाएगा कि अल्लाह की किताब तुम्हारे पास थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तुम्हारे पास थी और इंसानियत भटक रही थी और वो तामक टोइयाँ मार रही थी और तुम कहाँ सोए पड़े थे। इसलिए इस वक्त इस बात की ज़रूरत है कि पूरी उम्मत को जगाया जाए और उनका ये मकाम उनको याद दिलाया जाए। इस वक्त ज़िंदगी का निज़ाम जो बातिल पे बसर हो रहा है और अल्लाह के दीन से बेजारी पे इसकी बुनियादें उठाई गई हैं, इसको दोबारा अपने असल की तरफ लौटाना ये हमारा काम है। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे और दुनिया और आखिरत में हमें कामयाबियों से नवाजे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।